आपको रश्मि रथी का तृतीय सर्ग सुनाने जा रहा हूं कविता पाठ के माध्यम से। जब भगवान श्री कृष्ण समझौता के लिए दुर्योधन के पास जाते हैं और समझौता ना हो सका, जब श्री कृष्ण वापस लौटते हैं और कर्ण उनको रास्ते में मिलते हैं और कर्ण को उन्होंने किस तरह से अपने रथ में बिठाया, ये एक राजनेता को ये सबक सीखना चाहिए। एक दुश्मन को भी किस तरह से सत्कार करना चाहिए, ये अगर कोई सीखना है श्री कृष्ण सीखे। तो मैं सिर्फ उतना ही मैं पढ़ूंगा, मैं ज्यादा तो नहीं समझा पाऊंगा आपको, क्योंकि इससे पहले ये कविता बहुत सारे लोगों पढ़ चुके हैं और मुझे ऐसा लगता है कि रश्मि रथी कविता जितने बार भी पढ़ा जाए मुझे एक भी व्यूज ना आए। मैं अपने कविता का सिर्फ मैं ही एक व्यूज देखना पसंद करूंगा, लेकिन रश्मि रथी मेरे लिए उतना ही अच्छा दिशा देने वाला कविता लगता है। तो मैं शुरू करता हूं। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर सच्चाया सा, आप मिला चक्त भरमाया सा। हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चढ़े उसे अपने रथों पर। रथ चला परस्पर बात चली, समदम की टेढ़ी घात चली। शीतल हो हरि ने कहा, हाय अब शेष नहीं कोई उपाय। हो विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है। मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विषव्यंग कहां तक सहा नहीं। पर दुर्योधन मतवाला है, कुछ नहीं समझने वाला है। चाहिए उसे बस रन केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम, क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम। वह भी कौरव को भारी है, मती गई मूड की मारी है। दुर्योधन को बोंधू कैसे, इस रन को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रन में जब काल प्रकट होगा। बाहर सोनित की तप्त धार, भीतर विधवाओं की पुकार। निर्सन विष्णन बिल्लाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे। चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छुपा किस ओर धरूं। सब राह बंद मेरे जाने, हां एक बात यदि तू माने। तू शांति नहीं जल सकती है, सम्राग्नि अभी टल सकती है। पा तुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन। तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे। तू संग न उसका छोड़ेगा, वो क्यों रन से मुख मोड़ेगा। क्या घटनी घटना कराल, तू पिता कुक्ष की है प्रथम लाल। वंशूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है। सरचाप उठाए 8 प्रहर, पांडव से लड़ने को तत्पर। मां का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी। किस्मत के फेरे में पड़कर, पाप प्रेम बसा दुश्मन के घर। निज बंधु मानता है पर को, कहता है शत्रु सहोदर को। पर कौन दोष इसमें तेरा, अब कहां मान इतना मेरा। चल होकर संग अभी मेरे, है जहां 5 भ्राता तेरे। बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे। कुंती का तू है तनय श्रेष्ठ, बल बुद्धिशील में परम श्रेष्ठ। मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम। आरती समोद उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे। पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्मदीप चावर डुलाएगा। पहरे पर पाठ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे। भोजन उत्तरा बनाएगी, पंचाली पान खिलाएगी। आहा क्या दृश्य सुबह होगा, आनंद चमत्कृत जग होगा। सब लोग तुझे पहचानेंगे, असली स्वरूप में जानेंगे। खोई मन को जब पाएगी, कुंती फूली न समाएगी। तर अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा। संसार बड़े सुख में होगा, कोई ना कहीं दुखी होगा। सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता हूं,
साम्राज्य समर्पण करता हूं, यस मुकुट मान सिंहासन ले, बे बस एक भीख मुझको दे दे। कौरव को तजरोन कौरव का तजरन रोक सके, भूखा हर भावी सोख सके। सुन सुनकर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ। फिर कहा, बड़ी यह माया है जो कुछ ने आपने बताया है। दिनमणि से सुनकर वही कथा, मैं भोग चुका हूं ग्लानि व्यथा। जब ध्यान जन्म का धरता हूं, उन्मन यह सोचा करता हूं, कैसी होगी वह मां कराल, निज तन से जो शिशु को निकाल, धाराओं में धर आती है अथवा जीवित दफनाती है। सेवती मांस दस्तक जिनको, पालती उदर में रख जिसको, जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक कहीं, नागिन होगी वह नारी नहीं। हे कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर न अधिक कुछ भी कहिए। सुनना ना चाहते तनिक श्रवण, जिस मां ने मेरा किया जनन। वह नहीं नारी कुल पाली थी, सरपनी परम विकराली थी। पत्थर समान उसका ही था, सुख से समाज बढ़कर प्रिय था। गोदी में आग लगा करके मेरा कुलवंश छिपा करके, दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। मां का पै भी ना पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही, सबकी भौ मुझ पर बनी रही। कन्या वह रही अपरिणिता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से हीन दीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता था, का शूद्र पुकारा जाता था। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी फटकटी नहीं। मैं सूत वंश में पलता था, अपमान अनल में जलता था। सब देख रही थी दृष्ट था, मां की ममता पर हुई वृथा। छिपकर भी तो सुधी ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पांच तनय फूली फूली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पुनीत पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब अकुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है। क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुत के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर। नारियां सहृदय हो जाती है, बिछोड़े को गले लगाती है। कुंती जिस भाव से भरी रही, तब तुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा। सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय, मेरा सुख या पांडव की जय जय। यह अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुर्धर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब था समाज निष्ठुर निर्दय। किंचित ना स्नेह दर्शाता था, विषबैंग सदा वर्षाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुम्बन से कौन मुझे भर कर ताड़ना ताप लेती थी हर। राधा को छोड़ भजू किसको, जननी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए, हे कृष्ण जरा यह भी सुनिए। सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था मैं पड़ा हुआ, किसका स्नेह बड़ा हुआ। किसने मुझको सम्मान दिया, निपटा दे महिमा मान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निश्चल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधे ने मां का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया वह दुर्योधन। वह नहीं भिन्न माता से है, बढ़कर सहोदर भ्राता से है। राजा रंक से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों पर मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके। कर्तव्य क्या क्या न किया उसने,
मुझको नव जन्म दिया उसने। है ऋण कर्ण का रोम राम जानते सत्य सूर्य सोम, तन मन धन दुर्योधन का है या जीवन दुर्योधन का है। सुरपुर से भी मैं मुख मोड़ूंगा कि सब मैं नहीं उसे छोड़ूंगा। सच है मेरी है आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है उसने महासमर। पर मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य से उसने पाया। अब जब विपत्ति आने को है, घन घोर प्रलय छाने को है, तब उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा मन में, यही विचारेगा। फिर गया तुरंत वह राज मिला, वह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं भी ना सहूंगा विषम डंक, अर्जुन को भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे डरकर ही, अर्जुन से अद्भुत नीति कही। चल चाल कर्ण का फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई ना कहीं भी चुकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे मिट्टी समान। लोभी लालची कहलाऊंगा, किसको क्या मुख दिखलाऊंगा। जो आज आप कह रहे थे आर्य, कुंती के मुख से कृपाचार वही सुन वही हुए लज्जित होते। हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पता नहीं किस ओर चली। यह बीच नदी की धारा है, सुस्ता न कुल किनारा है। ले लील भले या धार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्मराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत का सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं कुछ तन करके। इस झूठ मूठ में रच क्या है, केशव यश सुयश क्या है। सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका। अपना ना नाम जो ले सकते, परिचय ना तेज दे सकते। ऐसा भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं। विक्रमी पुरुष लेकिन सिर पर चलता ना छत्र पुरखों का धर। अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है। सब उसे देख ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं। कुल गोत्र नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा। कुल ने तो मुझे फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम लिया। अब वंश चकित भरमाया है, खुद मुझे खोजने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्राण से बिचलूंगा क्या। रण में कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है। मैत्री की बड़ी सुखद छाया, शीतल हो जाती है काया। धिक्कार योग होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो। अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गई मैंने, जिस तरु की छां गही मैंने। उस पर ना वार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा। जीते जी उसे बचाऊंगा, या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब इसे तौल सकता है धन। धरती की तो क्या बिसात आ जाए, अगर बैकुंठ हाथ। उसको भी नेछावर कर दूं, कुरुपति के चरणों में धर दूं। सिर लिए अस्कंद पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं। यदि चले वज दुर्योधन पर, ले लूं बढ़कर अपने ऊपर। कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे और क्या और भला। सम्राट बनेंगे धर्मराज, या पाएगा कुरुराज। लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा।
मुझको न कहीं कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। क्रूर राज्य चाहता मैं कब हूं, साम्राज्य चाहता मैं कब हूं। क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना। जीवन का मूल्य समझता हूं, धन को मैं धूल समझता हूं। धन राशि जोगना लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगना लक्ष्य नहीं। भुजबल से कर संसार विजय, अगणित समृद्धियों का संचय। दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा भी छू न सकी मन को। कर्ण जैसा दानवीर मिलना, कृष्ण ने भी कहा तीनों लोक में कर्ण जैसा दानवीर होना और मित्र होना संभव नहीं है। मैं यहीं पर इस कविता को विराम देता हूं। मैं धन्य धन्य दिनकर जी का इस कविता